ये बात सही है कि अंगुलियां चटकाने पर जो हमें मधुर ध्वनि सुनने को मिलती है वो हड्डियों के बीच में मौजूद साइनोवियल लिक्विड में उत्पन्न हुए बबल के फटने पर आवाज निकलती है। और कई बड़े यूट्यूबर्स खुद को वैज्ञानिक समझकर ऐसा दावा करते हैं कि अंगुलियां जी भर के चटकाओ, कुछ नहीं होगा, पर वे आपके साथ खेल रहे हैं, क्योंकि लगातार अंगुलियों के चटकाने पर ये न सिर्फ आपके जॉइंट्स को धीरे धीरे नुकसान पहुंचाती है, अपितु ये हड्डियों को डिसलोकेट भी करवा सकती है। इसलिए इसे सही तरीके से और लिमिटेड बार ही चटकाएं, वरना डॉक्टर की दवा बार बार खाएं।